हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल इजी अनलॉक में। जी हाँ, इस चैनल पर आपने बहुत सारा अनलॉकिंग वीडियो देखा है और हर एक वीडियो में अलग अलग कैटेगरी अलग अलग फंक्शन देखने को मिलता है। अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, कमेंट करिए, बेल आइकन को जरूर दबाइएगा और लेटेस्ट अपडेट के लिए हमारे चैनल पर बने रहिए। हमारे जो फ़ोन है वो इंटर पासवर्ड ऑप्शन मांग रहा है। पासवर्ड हो, पैटर्न हो, पिन लॉक हो, किसी भी तरीके का लॉक हो। अगर लॉक इस कंडीशन से हो जाए कि आप फ़ोन अनलॉक ना कर पाएँ तो इस कंडीशन में क्या क्या ऑप्शन अप्लाई करना पड़ता है और किस किस फंक्शन के साथ आपको अनलॉकिंग प्रक्रिया को शुरू करना चाहिए या अनलॉक करना चाहिए, वो सारा फ्री इसमें बताएंगे। और किस किस फंक्शन के थ्रू आपका डेटा बचेगा, किस किस फंक्शन के साथ नहीं बचेगा, ये भी हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। देखिए, डेटा बचना नहीं, अगर प्रॉपर डेटा आपका बचता है फ़ोन अनलॉक के साथ तो ये बहुत बेस्ट ऑप्शन है। क्योंकि डेटा बिना बचे फ़ोन अनलॉक करना चाहे तो सर्विस सेंटर में या किसी जिस कंपनी का फ़ोन है उस कंपनी में जाइएगा, वो तुरंत रीसेट करके फ़ोन को दे देगा, लेकिन डेटा कुछ भी नहीं बचेगा। जी हाँ, कोई 1% का भी डेटा नहीं बचेगा। और इस कंडीशन में आपका फ़ोन अनलॉक हो जाए लेकिन डाटा सेविंग नहीं हो पाएगा। थैंक यू, हमारे चैनल पर बने रहने के लिए थैंक यू।